السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین کرام، آج اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ حضرت کو یہ بات معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ ٹیلی گرام کیا ہے، ٹیلی گرام سے آپ کیا کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور ٹیلی گرام میں ٹیلی گرام ایپ تو بہت سارا ہے، اس میں سے کون سا اچھا ہے، یہ سب کچھ اس ویڈیو کے ذریعے آپ حضرت کو دکھلانا چاہتا ہوں۔ تو چلیے ہم سب سے پہلے پلے اسٹور پر جاتے ہیں۔ پلے اسٹور پر ایسے ہی اگر آپ ٹیلی گرام لکھ دیں گے تو بہت سارا آ جائیں گے ٹیلی گرام۔ تو چلیے تھوڑا دکھلا ہی دیتا ہوں۔ ٹیلی گرام اگر ڈائریکٹ ٹیلی گرام لکھ دیتے ہیں تو دیکھیے بہت سارا آپ کے یہاں آ رہا ہے۔ تو خیر، اس میں سے سب سے اچھا ہوگا آپ کا یہ جو دو نمبر آپشن پہ آ رہا ہے پلاس میسنجر، یہ سب سے زیادہ اچھا ہے۔ تو ابھی جو میں آپ حضرت کو دکھلانا چاہتا ہوں وہ ٹیلی گرام ایکس ہے، اس کے ذریعے سے دکھلانا چاہتا ہوں، کیونکہ اس سے پہلے والا میرے پاس میسنجر پہلے سے ڈاؤن لوڈ کیا ہوا، اس میں اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، اس لیے اس میں تو دکھا نہیں سکتے، اس لیے نیا والا لے کر کے دکھا رہا ہوں۔ لیکن اوپن کرنے کا مطلب اکاؤنٹ بنانے کا نیم قانون رول سبھی ٹیلی گرام میں ایک ہی جیسا ہے۔ خیر، اس کو ہم پہلے اوپن کریں گے۔ اوپن کرنے کے بعد یہ پیج آپ کے سامنے آئیں گے، اسٹار میسیجنگ ہے، اس پر ہم کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد یہ ہے آپ کا موبائل نمبر، جو آپ جس نمبر سے آپ کھولنا چاہتے ہیں اسی نمبر کو آپ یہاں ڈال دیجیے۔ اس کو بعد میں آپ چینج بھی کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے کہ ایک دم فکس نہیں ہوگا، جیسا کہ واٹس ایپ میں ایک آپ چینج کرتے رہتے ہو اسی میں بھی آپ کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں ہے۔ اس کو آگے کر دیا تو اس کے لیے ابھی میرے پاس ایک کوڈ آئیں گے، اسی کوڈ کو اس میں ڈالنا ہے جیسا کہ واٹس ایپ میں آتا ہے۔ خیر، کوڈ ہمارے پاس آ گئے ہیں، ابھی ہم اس کو ڈالنے والے ہیں۔ یہ کوئی شرط نہیں ہے کہ آپ کا سم اسی موبائل پہ ہو، دوسرے موبائل پہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ خیر محترم ناظرین کرام، اس نمبر سے بھی میرا میں دیکھیے کتنا آپ کا گروپ اور چینل یہ سب کا میسیج آپ کو یہاں دکھلا رہا ہے، لیکن آپ جب کھولیں گے نیا نیا، صرف اس میں جو یہ ٹیلی گرام ہے، یہ جو ٹیلی گرام ہے میسیج ہے، اس طرح صرف آپ کو ایک میسیج دکھائی دیں گے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں دکھائی دیں گے۔ تو یہ جو میرا باقیہ جو دکھا رہا ہے یہ سب، یہ اصل میں پہلے سے میرے اس میں کھلا ہوا تھا، جس کی وجہ سے یہ دکھلا رہا ہے۔ خیر، اس کو کھولنے کے بعد آپ جو ہے اگر یہ جتنے گروپ یا تو چینل آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اگر آپ چاہیں گے کہ میں بھی اسی میں جوائن ہونا چاہتا ہوں تو جوائن ہو سکتے ہیں، ڈسکرپشن میں آپ کا لنک مل جائیں گے۔ تو چلیے ہم اگر لنک تو کیسے دکھائی دیتے، جیسے کہ میرا یہاں ایک گروپ ہے جس کا نام ہے آپ دکھا رہا ہے، آپ کا لنک اور ان کا حال۔ خیر، اس میں ہم جائیں گے، آپ کو اس کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں مل جائیں گے۔ تو دیکھیے لنک ملنے کے بعد جو گروپ یا چینل آپ کو پسند ہو اس میں اگر خواہش ہو جوائن ہونے کی، تو ایک تھوڑا سا آپ کو اسی چینل یا گروپ کے نام پر سرچ کرنا، کلک کرنا ہے، جیسے کہ یہ سارے لنک ہیں۔ مثال کے طور پر یہ دیکھیے آپ کا صرف کتابوں کا فہرست، وہ لنک یہ جو دکھائی دے رہا ہے آپ کو، تو ابھی لنک کا کچھ کوالٹی نکلا ہے، کہے کہے ڈائریکٹ لنک آپ کو ملتا ہے، لیکن کہے کہے اس کو ہائپر لنک بولا جاتا ہے،
इस हाइपर लिंक पर अगर आप क्लिक करेंगे तो ये चैनल जहाँ है उस पर आप जाएंगे, तो हम उसके इस चैनल पर दाखिल होने के लिए ये जो सिर्फ किताबों का लिंक जो थोड़ा अलग रंग का दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करेंगे। हम क्लिक करते ही ये जो चैनल है जिसमें दिखा रहा है आपको 1190 ये सब्सक्राइब जो दिखा रहा है ये तो इस तरह आ जाएंगे। इसके आने के बाद इसमें भी लिंक डाला हुआ है, हम रात को हर रोज़ रात को लिंक डालते हैं, जैसे कि ये एक है और ये भी बुक सेंटर देवबन। ये नीचे जो व्यू चैनल लिखा हुआ है इस पर अगर क्लिक करेंगे तो ये आईयूबी बुक सेंटर देवबन में आप चले जाएंगे। तो देखिए ऐसे करके आपको दाखिल होना पड़ेगा, और ना तो इसके अलावा आप किसी के साथ आपका रابطہ हो तो उनसे लिंक लेकर के आप दाखिल हो सकते हो। ऐसा ही अगर मिसाल के तौर पर इस पर जाते हैं, जाने के बाद ये जो ऊपर में अयूबी बुक सेंटर देवबन में शुरू में देखिए जिस पर मैं अंगुलियां दबा रहा हूँ, इस पर थोड़ा अंगुल को दबा करके नीचे आएंगे ये जो कॉपी लिंक, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। इसको क्लिक करने के बाद अगर इसको कहीं रख दे, मिसाल के तौर पर आपका जो ये शुरू में जो टेलीग्राम लिखा हुआ था इस पर आकर के पेस्ट कर दे, अंगुल को थोड़ा दबा रखेंगे उसके बाद पेस्ट लिखा हुआ आएंगे उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही ये लिंक जैसा आपके यहाँ बन जाएंगे, तो ऐसे ही आप इसमें दाखिल हो सकते हो, बिल्कुल आसान है। इसमें अगर आप चाहे कि मैं भी ग्रुप बनाना चाहता हूँ, चैनल बनाना चाहता हूँ, तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो है ये जो 3 डॉट दिखाई दे रहा है इस पर आप, तो इसके लिए ये उसी तरह ये 3 डॉट में आप जाएंगे। जाने के बाद इसमें मेरा 2 अकाउंट खुला हुआ है, शायद और भी कुछ खुल सकते हैं, कोई बात नहीं है, दो तीन अकाउंट भी शायद खुल सकते हैं, मैं खुल के नहीं देखा हूँ इसलिए बता नहीं सकता। तो इसमें देखिए कुछ ऑप्शन आया है, ये देखिए एक नंबर पे ग्रुप न्यू ग्रुप, 2 नंबर पे न्यू चैनल, अगर आप अपने नाम से या और किसी के नाम से कोई ग्रुप या चैनल खोलना चाहते हैं तो खोल सकते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन किराम, इसमें अगर कोई ग्रुप खोलेंगे तो ग्रुप में आप 2 लाख तक जो है, ये देखिए ऊपर में दिखा रहा है 2 लाख तक अप टू 2 लाख मेंबर्स, इसमें सबसे पहले आपको यहाँ कोई एक बंदे कम से कम एक ऊपर में जितना हो सके आपका जितना दोस्त हो, जैसे कि हमारे यहाँ दिखाई दे रहा है जिसको आप चाहे उसको कोई एक बंदे को आपको इसमें ऐड करना पड़ेगा। ऐड करने के लिए सिर्फ उसके नाम पर क्लिक करें, मिसाल के तौर पर मैं अभी देख लूँ, तो इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ जो दाहिने तरफ तीर का निशान आपको यही जो दिखा रहा है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देखिए यहाँ दिखा रहा है आपको इंटर ग्रुप नेम, तो आप यहाँ ग्रुप का नाम लिख करके ये नीचे जो राइट का निशान दिखाई दे रहा है, चलो नीचे आ गया, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। इसको क्लिक करते ही आपका ग्रुप जो है खुल जाएंगे। तो चलिए हम थोड़ा आपको चैनल भी ऐसा ही है उसके बावजूद भी दिखला देना चाहते हैं, ऐसे ही ये खोला नहीं, आपको सिर्फ बतला रहा हूँ। तो नया चैनल खुलने के लिए इस पे आप न्यू चैनल पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपको शुरू में सबसे पहले जो है चैनल का नाम लिखना पड़ेगा, उसके बाद है डिस्क्रिप्शन, मतलब आपका ये चैनल जो है किस उनवान पर है। मिसाल के तौर पर समझ लीजिए कि आपने बुक लाइब्रेरी खोला है, तो उसमें आप वहाँ तफसील के साथ थोड़ा लिख देंगे।
तो ये हो जाएगा आपका चैनल। महतरम नाज़रीन कराम, चैनल और ग्रुप में बहुत फ़र्क है। चैनल पे आप मेंबर की कोई तादाद मुतय्यन नहीं है, आप जितना चाहे उसमें दाखिल करा सकते हैं लिंक के ज़रिए। 200 तक, याद रहे 200 तक मेंबर आप, 200 जब तक नहीं होंगे तो मेंबर आप ऐड कर सकते हैं, जबकि व्हाट्सएप में ज़्यादा 257 तक, अगर एक भी 256 हुआ है उसके बाद भी आप ऐड कर सकते हैं, उसके बाद नहीं कर सकते हैं, मतलब उसमें जगह ही नहीं रहता है। लेकिन टेलीग्राम में ये ऑप्शन 200 तक है, उसके बाद अगर किसी को, आपको किसी ख़ास बंदे को या किसी ख़ास दोस्त को आपको ऐड करना हो तो उसके पास लिंक पहुंचा के आप उसको ऐड कर सकते हैं। तो महतरम नाज़रीन कराम, लिंक कैसे आप ऐड करेंगे उसके लिए आपको मिसाल बात है, फिर इसी पर हम मुफ्त ऑनलाइन मकतबा, इसी पर फिर दोबारा क्लिक करेंगे। दोबारा क्लिक करने के बाद ये देखिए नीचे हमारा मुफ्त ऑनलाइन मकतबा इंडिया ग्रुप 6, इस पर लिखा हुआ है। तो इस पर अंगुल को दबा करके इस तरह हम इसको कॉपी कर लेंगे और उसको पेस्ट कर देंगे, तो ये इस ग्रुप का लिंक निकल गया है। तो कहे कहे आपको मिसाल के तौर पर ये ग्रुप टाइप इसमें आ गया, इसके आने के बाद देखिए यहाँ दो ऑप्शन है, एक है प्राइवेट का, एक है पब्लिक ग्रुप। हमारे ये पब्लिक ग्रुप है, पब्लिक ग्रुप में बहुत सहूलत होता है। पब्लिक ग्रुप अगर आपका होगा तो आपके ग्रुप में कोई अगर ज्वाइन हुए बगैर कोई चीज़ देखना चाहे या लेना चाहे तो ले सकते हैं। अगर आप प्राइवेट करके रखेंगे तो आपके ग्रुप में जब तक कोई शख्स दाखिल नहीं होंगे, ज्वाइन नहीं होंगे, उस वक्त तक जो है आपके ग्रुप से कुछ भी नहीं ले सकते हैं। और पब्लिक और प्राइवेट का यही मतलब है कि जब तक कि वो ज्वाइन नहीं होंगे उस वक्त तक कोई चीज़ यहाँ से उठा नहीं ले सकते हैं। और पब्लिक का मतलब ये है कि आपके ग्रुप में ज्वाइन होने से पहले अगर आपको ग्रुप को देखना चाहे, कोई चीज़ लेना चाहे तो ले सकते हैं। दूसरा फ़ायदा ये है कि जब आप पब्लिक करेंगे तो ये ग्रुप का, देखिए मेरे यहाँ नीचे में ग्रुप का नाम लिखा हुआ है, तो इसी तरह आप भी नाम रख सकते। देखिए प्राइवेट करने से सिर्फ ये जो लिंक अभी दिखाई दे रहा है आपको, सिर्फ इसी लिंक के ज़रिए आप दूसरे को दावत दे सकते हैं, किसी को ला सकते हैं। और अगर प्राइवेट कर देंगे तो यहाँ आपका खाली ऑप्शन आएंगे कुछ लिखने के लिए, तो आप अपना ग्रुप के नाम से भी आपका लिंक बना सकते हैं, जैसे कि मेरा इसमें लिखा हुआ है, यही लिंक हो गया मेरे ग्रुप के लिए। इसको अगर चेंज नहीं करूँगा जब तक, अगर इसमें जिस तरह लिखा हुआ है इसी तरह आप कहे, अगर व्हाट्सएप पर जाकर भी अगर इसी तरह जिस तरह लिखा हुआ है, जहाँ कोमा है, फुल स्टॉप है, जहाँ आपका फ्लैश है, उसी तरह अगर आप लिखेंगे तो वहाँ जाकर के इसको लिखने के बाद, छोड़ देने के बाद उस पर क्लिक करेंगे तो मेरे इसी ग्रुप पर आप आ जाएंगे। तो इस तरह ये फैसिलिटी इसमें है। इसी तरह आप, हम बात करें कि चैनल का भी ऐसे ही है, जैसे कि इसमें आ गया, हम पहले की तरह ये ओपोर में IUB बुक सेंटर में क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इसमें भी देखिए हमने प्राइवेट और पब्लिक दोनों का लिंक इसमें जमा करके रख दिया है। तो ये कलम का निशान जो दिखाई दे रहा है इस पर हमने क्लिक किया, उसके क्लिक करने के बाद ये जो प्राइवेट वाला लिंक आ गया है। खैर इस तरह आप खोलेंगे और टेलीग्राम में कोई भी किताब डाउनलोड करना बिल्कुल आसान है। देखिए महतरम नाज़रीन, ये जो किताब आपको दिखाई दे रहा है लिंक के साथ, इसको अगर आपको डाउनलोड करना हो, मिसाल के तौर पर ये तो सब बड़े बड़े किताबें हैं, बड़े मतलब 9 MB 8 MB, ये बहुत बड़ी है। खैर किसी को आपको डाउनलोड करना हो, जैसे कि औरंगाबाद ये जो न्यूज़ है, पेपर है, अखबार है, इसको अगर आपको डाउनलोड करना हो तो ये जो तीर का निशान आपको दिखाई दे रहा है ये,
तो इस पर हमको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही ये घूमना शुरू हो जाएंगे, मतलब ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे। डाउनलोड होने के बाद इसको होने दीजिए, दिखाता हूँ। डाउनलोड होने के बाद इसको अगर आप चाहेंगे कि मैं इसको व्हाट्सएप में या किसी दोस्त को या मैं खुद पढ़ना चाहता हूँ, तो इसके लिए ये देखिए डाउनलोड होना बंद हो गया, मतलब डाउनलोड हो गया। इसको होने के बाद इसी पर आपको फिर दोबारा क्लिक करें तो इसको आप देख सकते हो। इसी पर क्लिक करें दोबारा, तो इस पर क्लिक करने के लिए देखिए मैंने क्लिक किया। क्लिक करते ही इसी तरह आपके सामने ये खुल के आ जाए, देखिए इस तरह ये 8 पेज का एक अखबार है, आपके सामने खुल के आ गया है। अगर इसको चाहे कि मैं इसको सेव कर लूँ, तो इसको सेव करने के लिए ये जो 3 डॉट है आपके सामने, इस पर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही देखिए इसमें नीचे से 3 ये जो ऑप्शन है डाउनलोड सेव टू डाउनलोड, इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप इसको डाउनलोड कर आपके मेमोरी पर ये सेव हो जाएंगे। और ये अभी जो है ये सिर्फ टेलीग्राम के आपका जो अकाउंट है इसमें ये जमा हुआ है। जैसे कि हमारा व्हाट्सएप में रहता है, व्हाट्सएप में अगर कोई चीज़ हम डाउनलोड करते हैं तो मेमोरी पर भी आ जाता है। और व्हाट्सएप का जो ऐप है उसका देखिएगा आपका फाइल में व्हाट्सएप नाम करके कोई ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करते ही अगर इमेज होगा तो इमेज में आपको निकलेगा वो चीज़, और अगर वीडियो है तो वीडियो में निकलेगा। तो इस तरह इसमें भी खैर इसको अगर शेयर करना चाहते हैं, देखिए इसी पर फिर जाते हैं 3 डॉट पर, ये देखिए इसमें आपका शेयर का ऑप्शन भी है ये। तो इस पर हम अगर क्लिक करेंगे शेयर का ऑप्शन पे, तो देखिए हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा रुक जाइए, तो देखिए यह अगर किसी खास शख्स को आपको देना हो तो आप दे सकते हैं, या टेलीग्राम ही में या व्हाट्सएप में, मिसाल के तौर पर व्हाट्सएप में, तो इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। देखिए इस तरह आ गया। आप जिस बंदे को देना चाहते हो या जिस ग्रुप में डालना चाहते हो यह आपके सामने आ जाए, आप अपने ख्वाहिश के मुताबिक जिस पर भी आप डालना चाहते हैं डाल। व्हाट्सएप की बात थी, टेलीग्राम से व्हाट्सएप में लेने की बात थी। तो इसी आसानी के साथ अगर कोई किताब देखना चाहते हो तो इसी तरह देखते जाइए, आपको मिलती जाएंगे। और अगर चाहे देखिए ये जो ऑप्शन अभी आपको दिखलाने वाला हूँ ये सिर्फ आपको ये प्लस मैसेंजर पर ही मिलेंगे, और दूसरे किसी भी ऐप में ये ऑप्शन नहीं मिलेंगे। वो ऑप्शन क्या है देखिए, ये जो 3 डॉट है इस पर हम क्लिक करेंगे। अभी इस पर क्लिक करते ही देखिए ये ऑप्शन आ गया है, एकदम नीचे क्या आ गया है आपका ऐड मेंबर। इस पर क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं किसी शख्स को, उसी के नाम पर आपको क्लिक करना है। लेकिन मेरा अभी नहीं होगा क्योंकि 200 शायद मैंने ऐड कर लिया हूँ। सिर्फ ऐड नहीं, मतलब 200 मेंबर जब तक नहीं होंगे उस वक्त तक आप दूसरे को ऐड कर सकते हैं। जब 200 पार हो जाएंगे उस वक्त आप किसी को ऐड